आज देखिए भारत की ऐसी एडवांस ऑटोमेटिक कार वॉशिंग मशीन जो बिना किसी इंसान की मदद के कुछ ही मिनटों में आपकी कार को चमका देती है। सबसे पहले लगते हैं सॉफ्ट फोम रोलर्स जो कार की धूल मिट्टी को धीरे धीरे साफ करते हैं। फिर हाई प्रेशर वाटर जेट्स पूरी कार को तगड़ी धुलाई देते हैं, हर कोना चमक उठता है। इसके बाद आते हैं रोबोटिक आर्म्स जो कार के हर हिस्से को बिना किसी स्क्रैच के धोते हैं। और आखिर में टर्बो एयर ड्रायर से कार को पूरी तरह सुखाया जाता है। क्या आपके शहर में भी ऐसी मशीन है? कमेंट करके जरूर बताइए।